दोस्तों, गोलुआ केला खाने चलता है तो अमनवा गोलुआ के हाथ से केला खा जाता है और अमनवा गोलुआ को घास लाने को कहता है। तभी गोलुआ घास लेने चला जाता है और गोलुआ घास लेकर आ जाता है। तो गोलुआ अमनवा से बदला लेने के लिए गाय को घास से ललचाने लगता है और गाय को जब घास नहीं मिलती है तो गाय रस्सी तोड़ती है। तभी गाय अमनवा के सिंघ मारती तो अमनवा नांद में गिर जाता है और गोलुआ घर चला जाता है। तभी घर से शर्मीली देखती है तो अमनवा नांद में गिरा होता है और शर्मीली जल्दी से जाकर अमनवा को नांद से बाहर निकालती है और अमनवा शर्मीली को मारने लगता है। तभी गोलुआ खिड़की से बाहर देखता है तो गोलुआ ताली बजाकर हंसने लगता है।